Hello and welcome from our chapter number 4, Social Justice. Its new name is Justice. From this chapter, we are going to start with our topic, Pursuing Social Justice. Social justice can be attained if the whole of the society is having absolute equality and sameness. But it is very important and impossible also. Isko attain karna bahut zyada mushkil hai. But the deprived section, those who have no chance at all to improve their condition by providing them a level playing field, some better facilities can be provided. A just society ohi ho sakdi hai jithe vich people, all the people are getting basic minimum conditions so that they can live healthy, they can secure their lives, they can develop their talents and they can pursue for all those opportunities to achieve the goals in a society. Just society ohi ho sakdi hai jide vich lokan nu basic minimum needs provide hon, good health facilities provide hon, their lives will be secure and they'll be able to develop their own talents and pursue their goals in the society. Many of the organization, international organizations also and government organizations, they have helped in attaining, in pursuing social justice. One of the example is World Health Organization. They are providing the basic amount of nourishment that is needed for the poor people to remain healthy, housing facilities, supply of clean drinking water, education and a minimum wage. Suppose if a worker is working, if a labor is working for 8 hours, he should be given minimum wages, not less than that. The main work is of the state so that a basic minimum condition can be provided to the disadvantaged group. This should be the main motto, main aim of the social government and international organizations. Jo disadvantaged members hain, they must enjoy some degree of equality with the others. In that situation, the best way of achieving this goal is to promote open competition. Ek tarah de naal jekar free market ho jave, open competition ho jave, te usse tarah usse de through hi assi inna sare disadvantaged group nu assi benefit kar sakde haan. Te unna nu benefit pahunchan de naal naal, we will not be harming the better off or the rich people of the society. And government, what is the role of the government? Lekin free market puri bhi privatization nahi kar deni hai. Sirf free market mein government ka bhi control hona chahiye and government will take certain steps to provide basic minimum needs, basic minimum conditions to the poor people. And the government can do a decisive role, can play a decisive role in redistribution of the resources. जैसे जब इंडिपेंडेंस मिली है हमारे देश को तो लैंड रिफॉर्म्स के थ्रू लैंड को रीडिस्ट्रीब्यूट करने का भी प्रयास किया गया ताकि पुअर लोगों तक भी कुछ कंडीशंस उनकी भी उनका भी कुछ अपग्रेडेशन हो सके. इस क्वेश्चन के बारे में अगर जस्टिस के साथ रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आप ये कोटेशन ज़रूर डाल सकते हैं डॉक्टर बी आर अम्बेडकर की. अ जस्ट सोसाइटी इज़ दैट society in which ascending sense of reverence and descending sense of contempt it dissolved into creation of a compassionate society. Just a society hum use hi kahenge jisme respect, reverence means the feeling of great respect is always increasing, ascending, it's always increasing, the feeling of respect is always increasing. And contempt means disrespect, and disrespect, the feeling of disrespect is always decreasing or descending, and this way only we can create a compassionate and a just society. Agar humne just society ki sthapna karni hai to fir wo wahi society hogi jisme respect ki bhavna lagatar badh rahi hai aur disrespect ki bhavna lagatar kam hoti ja rahi hai.
और इसी तरह हम एक कंपैशनेट सोसाइटी की सृजना कर सकते हैं, संरचना कर सकते हैं. सो व्हाट विल बी द रोल ऑफ द स्टेट वर्सेस फ्री मार्केट? फ्री मार्केट के सपोर्टर्स मानते हैं कि इसके बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं. फ्री मार्केट में लेट अस डिस्कस द एडवांटेजेस और द मेरिट्स ऑफ द फ्री मार्केट फर्स्ट. इन द फ्री मार्केट देयर आर नो इंटरवेंशन ऑफ द स्टेट्स. इंडिविजुअल दे विल बी फ्री टू ओन देयर प्रॉपर्टी. उनकी प्रॉपर्टी को ओन करने के लिए और कंट्रैक्ट्स में एंटर करने के लिए उनको पूरी खुली पूरी स्वतंत्रता होती है. वो प्राइवेटाइजेशन प्रॉपर्टी को खरीद भी सकते हैं, बेच भी सकते हैं और कंट्रैक्ट्स में भी एंटर हो सकते हैं. एंड द मार्केट इज न्यूट्रल. द मेन एडवांटेज ऑफ फ्री सोसाइटी इज फ्री मार्केट इज मार्केट इज न्यूट्रल. देर इज नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, रिलीजन और जेंडर. मार्केट में हमें ये नहीं पता कि अगर प्राइवेटाइजेशन में जियो का जो ओनर है धीरूभाई अंबानी वो किस कास्ट को बिलोंग करता है, उसकी कास्ट का हमारे ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता. हमने उसके द्वारा लॉन्च किए गए प्रोडक्ट्स को खरीदना है, सर्विसेज को खरीदना है, ना कि उसकी कास्ट, रिलीजन और जेंडर का ध्यान रखना है. एंड इन द फ्री मार्केट देयर आर एग्रीमेंट्स रिगार्डिंग द प्राइसेस एंड वेजेस एंड प्रॉफिट्स. खुले एग्रीमेंट्स होते हैं प्राइसेस के अकॉर्डिंगली, वेजेस के अकॉर्डिंगली एंड द प्रॉफिट्स आल्सो. टैलेंट स्किल्स आर वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट. एंड इन फ्री मार्केट दे शुड बी फ्री टू कम्पीट विद ईच अदर टू गेन द ग्रेटेस्ट अमाउंट ऑफ बेनिफिट. ज़्यादा तो ज़्यादा प्रॉफिट कमाउन दे लें हर एक इंडिविजुअल, हर एक पार्टिसिपेंट. कॉम्पिटिटर पूरी कोशिश करेगा कि वो ज़्यादा तो ज़्यादा बेनिफिट बना सके, कमा सके, ओपन कॉम्पिटिशन कर सके. मार्केट्स आर लेफ्ट फ्री ऑफ स्टेट इंटरफेरेंस. फ्री मार्केट विच स्टेट की इंटरफेरेंस बहुत घट होंगी है. एंड द सम ऑफ मार्केट ट्रांजैक्शन दे वुड इंश्योर ओवरऑल जस्ट बेनिफिट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ बेनिफिट्स एंड ड्यूटीज इन द सोसाइटी. सोसाइटी दे विच जस्ट डिस्ट्रीब्यूशन सभी बेनिफिट्स का जस्ट डिस्ट्रीब्यूशन होंदा है ते नाल दे नाल सभी ड्यूटीज का भी जस्ट इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होंदी है. फ्री मार्केट में लोगों को बहुत ज़्यादा मोर एंड मोर चॉइसिस मिल जाती ने. सपोज यू कैन चूज द राइस यू वॉन्ट टू ईट, यू कैन चूज द स्कूल यू वॉन्ट टू गो एंड वी हैव टू पे द मीन्स फॉर देम. लेकिन कई थावां ते कुछ फ्यू प्राइवेट स्कूल्स भी ने जिहड़े कि रिमोट एरियाज दे विच बहुत घट खोले गए ने और कुछ बहुत ही कम जिहड़े खोले भी गए ने वह बहुत ही लो क्वालिटी के स्कूल्स भी हैं. फॉर इंस्टेंस स्टेट को स्टेप इन करना पड़ेगा ताकि फ्री मार्केट कम हो सके. फ्री मार्केट टोटली प्राइवेटाइजेशन के अकॉर्डिंगली होती है, इसलिए इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं. फॉर एग्जांपल इफ देयर आर टू पेट्रोल पंप्स, वन इज रन बाय रिलायंस कंपनी एंड द अदर वन इज रन बाय हिंदुस्तान पेट्रोलियम और भारत पेट्रोलियम. जो रिलायंस वाला पेट्रोल पंप है वो 70 रुपीज़ लीटर पेट्रोल दे रहा है और दूसरी तरफ जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम है वो 65 रुपीज़ दे रहा है. तो इसमें जो प्राइवेट रिलायंस कंपनी का पेट्रोल पंप है वो जितना भी प्रॉफिट अर्न करेगा वो अपनी जेब में डालेगा. लेकिन अगर गवर्नमेंट का जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम है, भारत पेट्रोलियम है, वो अगर 65 रुपीज़ में दे रहा है तो वो सारा का सारा पेट्रोल से जितना भी बेनिफिट गेन करेगा वो लोगों के भलाई के लिए ही, लोगों की वेलफेयर स्कीम के लिए ही सारे के सारे मनी को यूज़ किया जाएगा. सो दैट इज़ वाई देयर आर सर्टेन डिसएडवांटेजेस ऑफ फ्री मार्केट. क्योंकि देयर इज़ अ नीड ऑफ सर्टेन मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. पुअर लोगों को भला करने के लिए कुछ मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की ज़रूरत है जो कि फ्री मार्केट में पॉसिबल नहीं है. एंड ओल्ड एंड सिक दे ऑल्सो नीड द स्पेशल हेल्प विद बिकॉज दे कैन नॉट कम्पीट इन द फ्री मार्केट. दैट इज़ वाई दे नीड सर्टन हेल्प.
अगर किसी दूर दुराडे रूरल एरिया में कोई प्राइवेट कंपनी कोई काम खोलती है, वहाँ पर वो अपनी मोनोपोली भी धारण कर सकती है, लेकिन लोगों को चाहिए ऐसी कंपनी जो कि अफोर्डेबल हो। तो किसी भी प्राइवेट कंपनी की मोनोपोली को रोकने के लिए हमें फ्री मार्केट का अपोज करना पड़ेगा। फ्री मार्केट का अपोज करेंगे तभी तो प्राइवेट कंपनीज अपनी मोनोपोली नहीं प्राप्त कर नहीं कर पाएंगे। एंड द फ्री मार्केट ऑल्सो फेवर्स द रिच स्ट्रॉन्ग एंड द पुअर एंड द पावरफुल पर्सन, सॉरी रिच स्ट्रॉन्ग एंड पावरफुल लोगों को ही वो हमेशा से सपोर्ट करेंगे, क्योंकि रिच पीपल को, क्योंकि हमेशा ही रिच लोग जो हैं वो क्रीमी लेयर हैं और वही ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट का फ़ायदा उठा पाएंगे। ऑन द अदर हैंड दैट इज़ वाई स्टेट शुड स्टेप इन, स्टेट को इंटरफेयर करना चाहिए। देयर शुड बी नो फ्री मार्केट। अगर फ्री मार्केट होती भी है देन इन ऑर्डर टू प्रोवाइड बेसिक मिनिमम कंडीशंस टू द पुअर सेक्शन द स्टेट शुड स्टेप इन टू प्रोवाइड बेसिक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग टू ऑल पीपल सो दैट दे आर एबल टू कम्पीट ऑन इक्वल टर्म्स, ताकि पुअर लोग भी स्टेट स्टेप इन करके पुअर लोगों को मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग प्रोवाइड कर सके, ताकि वो बाकी लोगों के साथ कॉम्पिटिशन कर सके। सो दिस वी कैन से, सो इसका एक बहुत बड़ा फायदा है कि जितने भी पुअर लोग हैं उनके हितों का, उनके इंटरेस्ट का भी ध्यान रखा जाएगा, और फ्री मार्केट में दे टेंड टू वर्क इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्ट्रॉन्ग वेल्दी एंड पावरफुल पीपल। सो दैट इज़ वाई स्टेट इंटरवेंस इज नीडेड एंड द गवर्नमेंट प्रोवाइड रिजर्वेशन फॉर द पुअर पीपल, डिसएडवांटेज पीपल, सो दैट दे कैन गेट बेसिक फैसिलिटीज ऑफ हेल्थ, एडुकेशन एंड द जॉब फैसिलिटीज ऑल्सो। So this was all with the free market versus state intervention. In order to provide basic minimum conditions to the poor and disadvantaged group, state interference is always important and it is compulsory, it is needed. We will end this chapter with one of the quotations. Quotations likhoge to answer aur zyada impressive banega. That what do you mean by justice? At the end of the chapter, one conclusion has been made. That what is justice? Justice implies something which it is not right to do and wrong not to do, but which some individual person can claim from us as his moral right. Justice सही करना और wrong नहीं करना ये नहीं है, but ये वो moral right है जो कि एक इंडिविजुअल क्लेम कर सकता है और गवर्नमेंट से मांग सकता है, दैट दिस इज माय मॉरल राइट एंड दिस जस्टिस आई मस्ट बी गिवन, आई मस्ट अटेन द जस्टिस, ये जस्टिस मेरा मॉरल राइट है और इसे मुझे मिल ही जाना चाहिए, मिलना ही चाहिए। दिस वाज द कोट फ्रॉम जॉन स्टुअर्ट मिल। विद द एंड विद दिस आई एंड विद द चैप्टर। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।